नमस्कार दर्शकों, मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव और स्वागत है आपका न्यूज 81 एंटरटेनमेंट में। हम दिखाते हैं आपको देश दुनिया की अहम खबरें, तो उसी कड़ी में ले चलते हैं आपको हमारी एक खास रिपोर्ट की तरफ। गुप्ता जी बैठे हैं और गुप्ता जी ने एक साल का अनुभव है,
आप अलवर से आप अपनी छात्र को फिट मिले प्रोफेशन के बड़े पढ़े भाई हैं, तो उन्होंने एक और मुझे इंसिस्ट किया कि आप अशोक जी ये मेवाड़ यूनिवर्सिटी में आप इंट्रोड्यूस करें और देखें गाँव का बड़ा भला होगा। इनका गाँव के भले के लिए मैं कुछ भी काम कर सकता हूँ, गाँव में के रहने वाले गाँव में ग्रामीण लोगों के लिए कुछ भी करने को मैं तैयार हूँ। तो इन्होंने एक कोर्स स्टार्ट किया, उनका एक डिप्लोमा है एक साल का, जिसमें उनको इनपुट डीलर यानी कि जो फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड बेचने वाले लोग हैं, अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यह कानून आ गया है कि जो भी फर्टिलाइजर की दुकान लगाएगा या पेस्टिसाइड की दुकान लगाएगा या बीज की दुकान लगाएगा उसको एक सर्टिफिकेट करना जरूरी है। अगर हम 2000 बात करें तो 2000 बच्चों के हमारे पास नौकरी करना चाहिए, तो हम ऐसे कोर्स के लिए आपको एडमिशन करें जिससे कि आपको भी लगे कि हाँ जिस चार महीने एडमिशन कराया यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी एक इंडिविजुअल रूप में एक आपके पेमेंट चार्जेज आपके बैठने की उस पर रिफर्शमेंट के रूप में दे, लेकिन जो एक आपको जो सबसे बड़ा आपको जो अवार्ड या रिवार्ड मिलने अगर फर्स्ट ईयर कहते हैं इफ द पर्सन इज क्रेडिबल इट्स नॉट लाइक ही वुडंट गेट अ जॉब इन अदर फर्स्ट ईयर बिफोर दिस डेफिनेटली वी शुड प्रमोट द स्टूडेंट इन टर्म्स ऑफ अदर अपॉर्चुनिटीज एज वेल और रास्ते पर बच्चे के लिए। सो आई लाइक टू कंक्लूड बाय सेइंग दैट वी ऑल शुड वर्क टुगेदर दिस ईयर टू इंक्रीज द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन टर्म्स ऑफ पैरामेडिकल कोर्सेज बिकॉज दिस इज अ फील्ड वेयर डेफिनेटली बच्चे को करियर ओरिएंटेड जॉब मिलेगी मिलेगी। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे। फ्रेंड्स, health is very important, no need to stress more, without health one cannot do anything. In our civilization 4 goals are stated of life, zindagi ke 4 udesh jo hai wo vadan ke hai in our civilization, okay, and that is applicable to whole humanity, not only our country, whole humanity, and that 4 goals are dharma, artha, kama, moksha, okay. Dharma means not religion, keep in mind, many people misunderstand, dharma means religion, not dharma. Dharana karma, dharana means which stands you in society, which stands you in life. If one is not loyal to his relatives, to the society, he will not stand. Related to health science or any projects related to cultural and see, you can call upon him. So give a big hand to him so that he can keep on extending his services to people associated with the education industry now. Then we have Dr. K.K. Sharma, who is familiar to all of you, you know, and friend of all of us, you know. And he has been doing a lot of charitable activity. Last 15 years I know him, you know. And whenever there is a function in Delhi or NCR, he used to distribute guitar, you know. So you can call him a guitar man also, because I have participated in number of, you know, activities, number of seminars where he used to keep on distributing guitar, you know. Then we have on the stage, you know, Madam Priyanka, you know, she has been very supportive, very active, very helping me in last 1 year. In different tiers, in different she has been instrumental in different activities, you know, which Mewar University is having, which I am doing, and she has been very supportive to all these activities, you know. And we have with us, we have the privilege of having Dr. V.P. Singh, the leading surgeon of Infect India, has been very promising vertical career also, has been the MLA also from Western UP, and I thank you him personally for being here. He also do a lot of surgeries free of cost, you know. So if you require any type of support, any needy person is there who is in need of surgery, you can seek his help, you know. And I can assure you, the surgery will be free of cost, you know. There will be hardly any medical person वो कंपाउंडर के रूप में रखने पड़ते थे, वो टेक्नीशियन के रूप में रखने पड़ते थे, या लैब भी चला रहे हैं तो पहले उसको सिखाना पड़ता था, तब हम उससे लैब वगैरह चला पड़ता था। तो हमको बहुत अंदर से ऐसा लगता था कि व्हाट वी आर डूइंग अपना काम तो हम अच्छे से कर रहे हैं,
मैं जब यंग था और प्रैक्टिस में आया था तो वो कहते थे अरे तुमसे कौन ऑपरेशन कराएगा, तो हम आई वॉज बबलिंग विद कॉन्फिडेंस एट दैट टाइम और आई वॉज टेलिंग टू देम कि भाई ऐसा नहीं है, इस देश में इतनी सर्जरी की जरूरत है, अगर मुझे विश्वास है अपने काम पर तो मैं अपना अच्छा काम करूँगा तो काम चलेगा। तो वी स्टार्टेड वर्क। तो 2002 में इस बात को महसूस करते हुए कि पैरामेडिकल स्टाफ की, ट्रेन्ड स्टाफ की बहुत ज़्यादा जरूरत है, मैंने भी अपने आप एक पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट बनाया, दिल्ली इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड पैरामेडिकल साइंसेज के नाम से। मेवाड़ इंस्टीट्यूट दोनों से तो थोड़ा बाद में संपर्क आया, उसमें आईटी यूनिवर्सिटी से पहले मैंने सिर्फ बीएससी एमएलटी का कोर्स किया था, उस समय में कुछ समय के लिए चला, लेकिन वो फिर उन्होंने कहा रेजिडेंशियल एरिया में आप नहीं चला सकते, उनके अलग अलग नॉर्म्स हैं। एजुकेशन समिट काफ़ी सक्सेसफुल रहा है और डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से लोग आए हुए हैं, इंक्लूडिंग हैदराबाद और बैंगलोर, डाउन साउथ से भी लोग आए हुए हैं, प्लस वी हैव अ पीपल फ्रॉम दिल्ली एनसीआर से मेजोरिटी ऑफ द लोग आए हुए हैं, प्लस एजुकेशन इंडस्ट्री से डिफरेंट डिफरेंट लोग जो जुड़े हुए हैं वो भी आए हुए हैं, उन्होंने वैल्यूएबल अपने सजेशंस और जो क्रिएटिव इसको कैसे बनाया जाए, कैसे इसको मोर ल्यूक्रेटिव बनाया जाए उसके बारे में उन्होंने सजेशन दिया है। और पैरामेडिकल की जो मेन यूएसपी है जो एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड है, ये ऐसा कोर्स है जो फुली 100% एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड है, उसके बारे में सब लोगों ने एम्फेसिस दिया, सबको मोटिवेट किया हमने, और हम कोशिश करेंगे कि बाकी लोग जो भी पार्टिसिपेंट्स आए हुए थे वो फुल मोटिवेशन के साथ जाएं, काउंसलिंग करें और देश की सेवा में, मोदी जी का सपना है, विजन है जो स्किल इंडिया का, उसको भी पूरा करें और स्किल्ड एक नेशंस को तैयार करने में मदद करें, ये हम भी चाहते हैं और हमारी पूरी की पूरी कंट्रीब्यूशन है, कोशिश है, और जो हमारे एसोसिएट्स हैं वो भी हमारे साथ इनफैक्ट मिलके काम कर रहे हैं। मेवाड़ यूनिवर्सिटी जो काम कर रही है मेरी नज़र में बहुत अच्छा काम कर रही है। मेरे पास कुछ बच्चे थे
पहले पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी से उनका एफिलिएशन था, लेकिन बीच में कुछ परेशानी आई और प्रॉपर एजुकेशन देने के लिए कि यूनिवर्सिटी का डिग्री, यूनिवर्सिटी का डिप्लोमा बहुत ज़रूरी है। और मैं ये महसूस करता हूँ कि पैरामेडिकल का जो कोर्स है उसमें जो भी बच्चे हमारे पास में आते हैं उनको ठीक से हम पढ़ाते हैं, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं और 100% एम्प्लॉयमेंट होता है। वरना तो नॉर्मली बीए, बीकॉम, एमए करके बच्चे बैठे रह जाते हैं। सब लोगों का जो कॉन्वेंशनल एजुकेशन है उसमें जॉब के लिए कोई जगह गुंजाइश नहीं रहती है। और ये वाले जो पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, चाहे वो लैब टेक्नीशियन के हों, चाहे नर्सिंग के हों, चाहे फार्मास्यूटिकल्स के साइड के हों, जो भी कोर्सेज में बच्चा अपना डिप्लोमा या डिग्री 2 साल का 3 साल का लगा करके 12th के पास, उसको जॉब मिल जाती है अच्छी खासी 15,000-20,000-25,000 रुपए की, जिससे वो अपनी जीविका आराम से चला सकता है। और देर आर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज कि वो एमएससी भी कर सकते हैं, उसके बाद पीएचडी भी कर सकते हैं, डॉक्टरेट कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का उसको एकेडमिक करियर में भी कमी नहीं होती है। मैं ऐसा करता हूँ, ये मैं सोचता हूँ कि बहुत अच्छा कोर्स है और बहुत अच्छी लाइन है। सब मेडिकल साइड में सोचने वालों को, बच्चों को इधर में आना चाहिए। अब बहुत अच्छा इनोवेटिव है और इनिशिएटिव्स है और चेयरमैन साहब जैसे डॉक्टर अशोक गढ़िया जी ने बताया कि हम गरीबों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी पैरामेडिकल साइंस का देना चाहते हैं, जो आने वाले फ्यूचर्स के लिए जो बच्चे MBBS और MD में नहीं कर पाते हैं और मेडिकल फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए आने वाले भविष्य में बहुत सारा कैरियर आने वाले प्रोस्पेक्टिव उनकी फ्यूचर्स हैं। इसके लिए मेवाड़ यूनिवर्सिटी जो इनिशिएटिव्स लिया है वो बहुत ही अच्छा है और इसको हमारे जितने भी रिसर्चरिस्ट हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, उनको ऑलवेज प्रेफर करना चाहिए, इनको प्रमोट करना चाहिए और इससे बच्चे स्किल्ड होगा। ये हमारे प्रधानमंत्री श्री मोदी जी का भी स्किल प्रोग्राम्स है, वेलनेस प्रोग्राम्स है, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ प्रोग्राम्स है, इससे हमारा देश में अनएम्प्लॉयमेंट की कमी होगी और लोग अधिक से अधिक इससे जुड़ करके है ना अपना कैरियर मेडिकल में बना पाएंगे। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। वी आर ऑल्सो हैव जॉइंट हैंड्स नाउ विद मेवाड़ यूनिवर्सिटी और इनका बहुत सपोर्ट रहा, हमने यहाँ पर अपने एडमिशन इन क्लासेस भी फॉर्म किए हैं। So we look for a very good future. Academy almost 7 years पुरानी है और मैं प्राउडली कह सकूँगा कि हम रोज़गार तो देते आए लगातार, आगे हमें दिखता है कि ये बहुत बढ़ सकता है तो मिलता रहेगा। इसी के चलते मैं आपसे विदा लेती हूँ, फिर हाजिर होंगे कुछ और नई खबरों के साथ। देखते रहिए तब तक हमारे साथ न्यूज़ 81 एंटरटेनमेंट।